الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة الحج أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكر اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فَلَهُ أَسْلِمُوا وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد حاضرین گرامی خواتین ملت آج ہم لوگ یہاں پر اسلام کی دوسری عید عید الاضحیٰ عید قربانی منانے کے لیے جمع ہوئے ہیں اسلامی عید آئین کے اہم مقاصد میں سے ایک مقصد ہے وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ تاکہ تم اللہ تعالیٰ کی کبریائی بیان کرو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں ہدایت دی ہے دین اسلام کے لیے اور ایک نیچرل ریلیجن کے لیے اللہ تعالیٰ نے تمہیں توفیق دی ہے اس پر اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری ہونی چاہیے اللہ کی کبریائی بیان ہونی چاہیے وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد دوسرا اہم مقصد ولعلکم تشکرون عید کا دوسرا مقصد ہے کہ تم شکر گزاری کیا کرو شکر کیا ہے اللہ کی دی ہوئی ہر نعمت کو اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کرنا اللہ نے جو کچھ دیا ہے اللہ نے آپ کو دل و دماغ دیا ہے
सेहत व तंदुरुस्ती दी है, इल्म हुनर दिया है, ओहदा व मनसब दिया है, हुकूमत व सल्तनत दिया है, इक्तदार व इख्तियार दिया है, आपको अल्लाह ताला ने इल्म दिया है, जो कुछ अल्लाह ने दिया उन सारी चीज़ों को अल्लाह के लिए इस्तेमाल किया करो, ये असल शुक्र है। अल्लाह ताला ने हमें ईद का मौका दिया, ईद की खुशी नसीब फरमाई, इस पर अल्लाह ताला की शुक्रगुजारी होनी चाहिए। किस तरह से अल्लाह की शुक्रगुजारी हो, मैं आई आपको बहुत ही मुख्तसर वक्त में चंद बातें बता देता हूँ। ये जो ईद ईद कुर्बानी है, इस ईद कुर्बानी की तारीख, इसकी हिस्ट्री, इसके मकासिद को बयान करते हुए अल्लाह तबरक ताला ने सूरतुल हज सूरा नंबर 22 20 पर 2, आयत नंबर 34 30 पर 4 और उसके बाद की चंद आयतों में अल्लाह ताला ने बयान फरमाया, वलिकुल्ल उम्मतिन जअलना मनसका, हमने हर उम्मत में कुर्बानी का तरीका रखा है। इससे पता ये चलता है हर उम्मत में कुर्बानी का तरीका है, या तो बलिदान के नाम से, भेंट चढ़ाने के नाम से। और इस्लाम के पास भी ये चीज है, दुनिया के पहले इंसान आदम अलैहिस्सलाम, जिनको आदम कहा जाता है, अल्लाह ने अपने हाथ से पैदा फरमाया, आदम अलैहिस्सलाम की दो औलाद ने सबसे पहले कुर्बानी पेश की, जिसको कि अल्लाह तबरक ताला ने कुरान मजीद के सूरतुल माईदा आयत नंबर 27 में बयान फरमाया, इस पर 7 में, वतलु अलैहिम नबा इब्ने आदम बिलहक, लोगों पर आदम अलैहिस्सलाम की दो औलाद का बरहक वाकया सुना दीजिए, इज़ क़र्रबा कुर्बाना, जब दोनों ने कुर्बानी पेश की, दुनिया के पहले इंसान की पहली औलाद ने कुर्बानी पेश की है, ये दुनिया की पहली कुर्बानी है। उसके बाद ये सिलसिला चलता रहा, वलिकुल्ली उम्मतिन जअलना मनसका, हर उम्मत में कुर्बानी का तरीका रहा है। फिर अल्लाह ताला ने एक अजीम कुर्बानी का जिक्र किया है, और उसी कुर्बानी की यादगार के तौर पर हम मनाते हैं, वो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी, मिल्लत इब्राहिमी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बुढ़ापे में अकलौती औलाद अपने हाथ से अपने लखते जिगर को, अपने बेटे को ज़बा करने की कोशिश की, अल्लाह के हुक्म से। अल्लाह ताला ने इस वाकये को जिक्र करने के बाद ये कहा, वतरकना अलैहि फिल आखरीन, बाद में आने वालों को हमने इसी पे छोड़ दिया है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दुनिया के सारे मजाहिब वाले अपना इमाम और पेशवा मानते हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ही यादगार है, ये मिल्लत इब्राहिमी है। मिल्लत इब्राहिमी क्या है, याद रखिए, कुफर की हार, शिर्क की शिकस्त, तौहीद की जीत और ईमान की फतह का नाम मिल्लत इब्राहिमी है। एक अल्लाह के खातिर तमाम माबूदाने बातिला को छोड़ने का नाम मिल्लत इब्राहिमी है। जब जब अल्लाह की तरफ से हुक्म आए, असलिम, قال اسلمت لرب العالمين, अल्लाह के सामने तन मन धन को लुटाने का नाम मिल्लत इब्राहिमी है। अल्लाह ने जब जब कहा कि इब्राहिम ताबेदारी करो, हर ताबेदारी का नाम मिल्लत इब्राहिमी है। अल्लाह ने जब जब कहा इब्राहिम कुर्बानी करो, हर चीज को अल्लाह के लिए कुर्बान करने का नाम मिल्लत इब्राहिमी है। वक्त के जालिमों जाबिरों के सामने खड़े होने का नाम, इस्तेकामत दिखाने का नाम मिल्लत इब्राहिमी है। अल्लाह ताला जब कहे अपने महबूब चीजों को अल्लाह के लिए कुर्बान करो, कुर्बानी देने का नाम मिल्लत इब्राहिमी है। और अपनी महबूब चीजों को अल्लाह की मोहब्बत पे ज़बह करने का नाम मिल्लत इब्राहिमी है। मिल्लत इब्राहिमी अगर जरूरत पड़े हर चीज को अल्लाह के खातिर लुटा देने का नाम मिल्लत इब्राहिमी है। ये दौर अपने इब्राहिम की तलाश में है, सनम कदा है जहां ला इलाहा इल्लल्लाह, आज भी हो जो इब्राहिम सा ईमा पैदा, आप कर सकती है अंदाजे गुलिस्ता पैदा, उसी इब्राहिम की यादगार है आज हम मना रहे हैं। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हर मजहब के लोग मानते हैं, ये मिल्लत इब्राहिमी है और सुन्नत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हाजरीन, ये कुर्बानी की तारीख है, ये हिस्ट्री है, इसके मकसद को अल्लाह ताला ने बयान फरमाया, अलामा रज़क़हुम अलामा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम, ताकि तुम बहीमतिल अनआम यानी पालतू जानवरों के जरिए से अल्लाह का नाम लिया करो, अल्लाह का जिक्र किया करो,
कुर्बानी हो, अल्लाह के नाम पर ज़बह हो, अल्लाह के नाम पर। और कहा कि वह इलाहुकुम इलाहुन वाहिद। कुर्बानी का पहला मकसद है तौहीद, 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 अल्लाह की खातिर कुर्बानी हो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इमाम अहले तौहीद कहा जाता है। उन्होंने अपनी औलाद के लिए सबसे पहले तौहीद मांगी है। वजनुबनी वबनी अन नअबुदल असनाम। ऐ अल्लाह ताला तू मुझे और मेरी औलाद को शिर्क से बचा लेना, तौहीद वाले बना देना, क्योंकि तौहीद के लिए अल्लाह ने कायनात को पैदा किया है। तौहीद जब तक हो ये दुनिया कायम होगी, तौहीद खत्म दुनिया खत्म। तौहीद के लिए नबियों को भेजा, तौहीद के लिए किताबों को नाजिल किया है। अल्लाह ने फरमाया सूरह ज़ारियात आयत नंबर 56 में फरमाया, वमा खलक्तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून। मैंने जिन्नात और इंसान और सारी कायनात, इंसान और जिन्नात को इसीलिए पैदा किया ताकि महज अल्लाह की इबादत हो। अल्लाह वो होता है जो इबादत के हकदार हो, रब वो होता है जो कभी जन्म ना ले, रब वो होता है जो किसी को जन्म ना दिया जाए, रब वो होता है जो कभी वफात ना पाए, रब वो होता है जो किसी का मोहताज ना हो, रब वो होता है जो हर एक को देने वाला हो, रब वो होता है जिसके पास कुछ बायसनेस ना हो, जिसके पास कोई असबियत और नफरत ना हो। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, अल्लाह सेल्फ सफिशिएंट है, बेनियाज है। लम यलिद वलम यूलद, न जन्म लिया है न जन्म दिया है। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, अल्लाह के बराबर किसी चीज में कोई नहीं है। खालिक अलग है, मखलूक अलग है। इस्लाम का ये बुनियादी अकीदा है कि कोई मखलूक रब नहीं हो सकती है, कोई मखलूक खालिक नहीं बन सकती है। मखलूकात अलग है, खालिक अलग है, और उसी के लिए इबादत और बंदगी है। कुर्बानी उसी के लिए करो, हर तरह की इबादत उसी के लिए करो। कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाह। कहो कि मेरी नमाज, मेरी बंदगी, मेरी इबादत, मेरी जिंदगी, मेरा मरना, मेरा जीना, मेरी हर चीज लिल्लाह, अल्लाह के लिए। क्यों अल्लाह के लिए? ला शरीक ला, उस अल्लाह के कोई शरीक और पार्टनर नहीं है। वबिदालिका उमर, और मुझे इसी का हुक्म दिया गया। वह अन अव्वलुल मुस्लिमीन, और मैं पहला मुसलमान हूं। मुसलमान कब होते हैं? मुसलमान कब होते हैं? याद रखिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वाकियों को पढ़िए। अल्लाह ताला ने इस्माइल और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कहा कि मुसलमान हुए। दोनों बाप बेटे कब मुसलमान हुए? अल्लाहु अकबर, सारा वाकया बयान किया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सारी जिंदगी कुर्बानी है, बचपने से लेकर बुढ़ापे तक, मरते दम तक कुर्बानी, कुर्बानी, कुर्बानी। रिश्तेदार वकारिब की कुर्बानी दिए, घर वालों ने घर से निकाल दिया, रिश्तेदार वकारिब ने भगा दिया, बाप ने घर से निकाल दिया। वक्त के जालिम और जाबिर बादशाह ने आग जलाया, आग में डाल दिया है। ईमान के खातिर हमारी और आपकी भी आजमाइश हो सकती है। ऐसे नमरूद जैसे बादशाह आ सकते हैं, लेकिन हर गरूर का सर नीचा होगा, हर जालिम को लंजोम तक पहुंचाएगा। जालिम याद रखो, याद करो फिरौन को, याद करो नमरूद को, याद करो हामान और कारून और शद्दाद को, याद करो अबू जहल अबू लहब को, दुनिया के बड़े बड़े जालिम और जाबिरों को, जिनके पास इख्तदार था, इख्तियार था, हुकूमत थी, दौलत थी, सल्तनत थी, अफराद थे, असबाब थे, वसाइल थे, लेकिन मजबूर और मजलूम नहते थे। अल्लाह की ताकत सबसे बड़ी ताकत होती है। अल्लाह का वादा है, ले मैं जरूर मजलूम की मदद करूंगा, वलो वादा हीन, गर्चे अल्लाह के पास देर है, अंधेर नहीं है। ये पैगाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वाकये में हर एक के लिए, जालिम के लिए भी, मजलूम के लिए भी। हाजरीन, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया, आग ने इब्राहिम को जलाया नहीं, चाकू ने इस्माइल को काटा नहीं, और पानी ने मूसा अलैहिस्सलाम को जलाया नहीं। अल्लाह पर तवक्कुल करो, याद रखो अल्लाह तबरक तआला गैब से आपके लिए इंतजाम फरमाएगा। हाजरीन निगरामी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम हिजरत करके चले गए। हिजरत करके जाने के बाद बुढ़ापे में औलाद नहीं, अल्लाह ने औलाद दी है। औलाद देने के बाद उस औलाद को कहा कि बियाब हो गया, सर जमीन में छोड़ के आओ,
छोड़ के आए रेगिस्तान में। खवातीन के लिए पैगाम है, शौहर की ताबेदारी की वजह से, अल्लाह की हुक्म की तामील की वजह से देखो हाजिरा ने क्या रोल अदा किया है। इब्राहिम किस वाकये में, कुर्बानी किस वाकये में, इब्राहिम ने बाप और शौहर की हैसियत से कुर्बानी दी, हाजिरा ने माँ और बीवी की हैसियत से कुर्बानी दी, इस्माइल ने औलाद की हैसियत से कुर्बानी दी। वो फैजान नजर था या मकतब की करामत थी, वो फैजान नजर था या मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फरजंदी। मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गो भाइयों, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सब बसाया, मक्के को बसाया, मक्के को बसाने के बाद इब्राहिम ने पहली दुआ की है, और ये पैगाम कान खोल कर सुन ले। इब्राहिम ने मक्के को आबाद करते वक्त सबसे पहले दुआ क्या मांगी है, इबादत से पहले, दौलत से पहले, रोजी रोटी से पहले, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पहली चीज जो मांगी है वो है अमन, अमन सुकून चैन मांगा है। सबके लिए पैगाम है, अपनों के लिए, पराए के लिए, मुसलमानों के लिए, नॉन मुस्लिम के लिए, सबके लिए पैगाम है। ईद कुर्बानी हम जिनकी याद में मना रहे हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले अमन मांगा है, मैंने पहले रकात में पढ़ी है, वहीद قال ابراهيم رب اجعل هذا البلد امنا, ऐ अल्लाह ताला तू इस शहर को अमन का गहवारा बना दे। हमने ईद में ये दुआ की, अल्लाह हमारे शहर को अमन का गहवारा बना दे। मुसलमानों का ईमान, अकीदा, बिलीफ, फेथ, ईमान निकला है अमन से, अमन से। हम नए चांद देखते हैं, मुसलमान दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल अमन, ऐ अल्लाह ताला अमन दे, सुकून दे। मुसलमान आपस में मिलते हैं, सलामती की दुआ देते हैं, कहते हैं अस्सलाम अलैकुम, तुम पर सलामती हो। हमारा रब रब रहमान और रहीम है। कुरान पढ़िए, कुरान में पहला जुमला है, पहली आयत, पहला वर्स है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाह के नाम के साथ कौन अल्लाह है, रहमान और रहीम है। हमारे नबी उमर सल्लल्लाहु अलैहि रहमतुल लिल आलमीन, सारे जहां के लिए रहमत बनाकर भेजे गए। हमारा काबा, काबा वो अमन का गहवारा है, वमन दखलहु काना आमिना, काबे में दाखिल हो गया, अमन पा गया। अल्लाह अकबर, इस्लाम ये कहता है वुजू करते हुए पानी बेतहाशा बहाना कबीरा गुनाह है, इंसान का खून बहाना कितना बड़ा गुनाह होगा। याद रखिए मेरे भाइयों, ये इस्लाम है, ये अमन का गहवारा है, जिस मिट्टी पे पैदा हुआ उस मिट्टी को सजदा करता है। और हमारी ईद में देखो हमने सजदा किया, पिन ड्रॉप साइलेंट, अमन सुकून चैन हमारी इबादत में है, नस नस में है, तालीमात में है, हर पैगाम में है। इस्लाम दहशतगर्द नहीं हो सकता है, इस्लाम का ये पैगाम सुन लीजिए, मुसलमान दहशतगर्द नहीं हो सकता है। ये गलत बातें लोग फैलाते हैं। याद रखिए मेरे भाइयों, इस मिट्टी में हम तयम्मुम करके, वुजू करके नमाज पढ़ते हैं, पाकी हासिल करते हैं, और इसी मिट्टी में हम दफन होते हैं। याद रखिए मेरे भाइयों, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का ये पैगाम है, अमन मांगा, सुकून मांगा। उस इब्राहिम के बारे में अल्लाह ने कहा कब मुसलमान हुए, जब अपने बेटे को ले जाकर जबाह करने के लिए लुटा दिए, लिटा दिए। फलम्मा असलमा, जब दोनों मुसलमान हुए, दोनों जब मुसलमान हुए, बाप बेटे दोनों मुसलमान कब हुए, फलम्मा असलमा व तल्लाहु लिल जबीन, जब अपने लख्त जिगर को, अपने मर्जी को, अपने महबूब को, अपनी पसंदीदा चीजों को अल्लाह के रास्ते में लुटा दिए। आराम को कुर्बान करो, फजर में सोते रहते हो, नमाज की पाबंदी नहीं है, अपने अना को कुर्बान करो, गले में जानवरों के गले पे छुरी चलाने से पहले अपने अना को छुरी चलाओ, जाओ अपने दोस्त अहबाब से मिल जाओ, रिश्तेदारों अकारिब से मिल जाओ, और याद रखो मुसलमान बन जाओ, अपने हर महबूब चीज को कुर्बान करो अल्लाह के लिए, तब मुसलमान बनोगे। नबी ने फरमाया अल मुस्लिमून मन सलीमन नास, मुसलमान वो है जिसके हाथ पैर अदा हरका सकना से सारे इंसान महफूज हो। यही पैगाम है, और यही सबसे आम और आखिरी पैगाम यही है कि ईद कुर्बानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हवाले से ये चंद बातें थी जो मैंने आपके सामने रखी है। ईद कुर्बानी का यही पैगाम है कि हम अमन सुकून चैन मांगे, और अल्लाह के लिए हर चीज को कुर्बान करें, और अल्लाह के लिए याद रखिए इस्लाम ये तालीम भी देता है, और हमने पिछले दिनों में किया भी है। बारिश नहीं थी, बेंगलोर में परेशानी थी, हमने अल्लाह से दुआ की, और नमाज है, सलात इस्तिस्का है, एक खास प्रेयर है
जिसमें सिर्फ बारिश के लिए दुआ और प्रेयर की जाती है, ये इस्लाम के पास है, किसी और के पास नहीं है। मेरे मोहतरम दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों, याद रखिए, मुसलमान रब रहमान और रहीम रहमतुल आलमीन के लोग हैं, ये रहमत बनकर जीना है, किसी के लिए जहमत नहीं बनना है। और याद रखिए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सारा वाकया बयान करने के बाद, कुर्बानी के वाकया बयान करने के बाद कहा कि वबशिरिल मुखबितीन अल्लदीना इदा दुकिरल्लाह वजिलत कुलूबहुम, अल्लाह का जिक्र आए दिल पसेज जाता है, मुसीबतों में परेशानी में सब्र करते हैं, और जो कुछ अल्लाह ने दिया अल्लाह के रास्ते में लुटाते खर्च करते हैं। अल्लाह से दुआ है अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको ईद कुर्बानी के इस पैगाम को आम करने की तौफीक अता फरमाए। इलाल आलमीन, जो मुसलमान जहाँ जैसे परेशान हाल हैं, अल्लाह ताला उनकी परेशानी से उनको नजात अता फरमाना। अल्लाह ताला जो बेघर हैं उनके घर को बसा देना, जो बेरोजगार हैं उनको रोजगारी नसीब फरमा देना। अल्लाह ताला जो बरसरे रोजगार हैं उनकी रोजी रोटी में बरकत अता फरमा देना। अल्लाह जो बे औलाद हैं उनके औलाद को नेक और साले बना देना। जो बे औलाद है अल्लाह उनको नेक औलाद अता फरमाना। जो जोड़ा ढूंढ रहे खैर का जोड़ा नसीब फरमाना। जिनके जोड़े टूट रहे अल्लाह ताला बहाल कर देना। अल्लाह ताला मुसलमानों की जान माल इज्जत आबरू दीन और ईमान अहले आयाल की हिफाजत फरमाना। अल्लाह तो हमारे मुल्क में अमन सुकून देना। अल्लाह तो जालिमों से काफी हो जाना। अल्लाह या मोहब्बत के माहौल पैदा करना, नफरत अदावत को खत्म करना। अल्लाह हमारे ईदों को त्योहारों को अमन का जरिया बना देना, नफरत का जरिया ना बनाना, किसी को बर्बाद और परेशान करने का जरिया ना बनाना। हिलाल आलमीन, जो लोग यहां पर मौजूद है, मर्द ख्वातीन, बच्चे बूढ़े, अल्लाह सबके दिलों की जायज मुरादों को तमन्नाओं को पूरा फरमाना। जो बीमार उनको शिफाए कुल्ली अता फरमाना। कितने लोग आज भी जेरे इलाज हैं, अल्लाह उनके इलाज को कामयाब बना देना। हॉस्पिटलों में अल्लाह उनको कामयाब बना देना। अल्लाह हमारे रिश्तेदार व अकारिब जो वफात पा चुके हैं, अल्लाह उनकी बाल बाल मगफरत फरमाना। उनके पसमानदागान को सब्र देना, अजर देना, नेमुल बदल अता फरमा देना। अल्लाह हमारे जो मुसलियान अभी करीब इंतकाल फरमाए, अल्लाह उन सब की मगफरत फरमाना। अल्लाह तबरक तआला उनके लिए बेहतरीन इंतजाम फरमाना। आमीन। अल्लाह तेरे नबी ने जो तालीम दी है, आपसे गुजारिश है, नबी ने कहा किस मौके पर, देखो इस्लाम पाक की सफाई की तालीम देता है, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि आप कुर्बानी के जानवर जबा करते हुए पाक साफ का पाकी सफाई का ख्याल रखें। आप यहाँ वहाँ पर डिस्पोजिबल ना डालें, और जो बिरादरान वतन हैं दूसरे लोगों को तकलीफ ना दें, बल्कि अमन सुकून का मुजाहरा करें, अल्लाह के खातिर काम किया करें, गैरों को भी इसमें शामिल करें। आप गोश्त जो है गैरों को, नॉन मुस्लिम को जो खाते हैं, जो इस्तेमाल करते हैं, उनको दे सकते, कोई हर्ज की बात नहीं है। उनको आप इस मौके पर मिठाइयाँ दिया करो, और एक दूसरे के साथ बिरादराना ताल्लुकात को उस्तवार किया करो, क्योंकि हमको यहाँ रहना है। हम आपस में लड़ेंगे तो अपना अपना आपस का ही नुकसान होगा, किसी को एक किसी को अनेक नुकसान तो होना ही है। इसीलिए सब मिलकर रहेंगे, सब मिलकर कोशिश करेंगे तो फायदा होगा। दूसरी बात यह है, कुर्बानी के जानवर को तकलीफ ना दें, उसके सामने आप ज़बह करते हुए दूसरे जानवर को ना रखें। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि देखो अल्लाह ने एहसान की तालीम दी, और एहसान यह है, कहा कि देखो हर एक के साथ उसने सुलूक, इज़ा ज़बह तुम फ़ाहसिनुल क़त्ला, जब तुम ज़बह करो तो अच्छे तरीके से करो, चाकू तेज रखो। एक जानवर के सामने चाकू तेज ना करो, दूसरे जानवर के सामने जानवर को ज़बह ना करो, जानवर शांत होने से पहले उसकी चमड़ी ना निकालो। याद रखिए मेरे भाई, उन बातों का ख्याल रखें। और आखिरी बात, एक दूसरे को मुबारकबादी देते हुए तकब्बलल्लाहु मिन्ना व मिनकुम कहें, यही नबी की सुन्नत है। अल्लाह हमसे आपसे सबसे कबूल फरमाए। इस मौके पर जाते हुए ये कबूल का ईदगाह से जाते हुए कब्रिस्तान जाना, और वहाँ जाकर दुआ करना, ये साबित नहीं है। आम हालतों में कर सकते, लेकिन ये ईद का हिस्सा नहीं है। याद रखिए मेरे भाइयों, ईद को नबी के तरीके मुताबिक अंजाम दें। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह तबरक तआला हम सबको इत्मीनान सुकून की ईद नसीब फरमाए। आमीन। हाजरीन मस्जिद खलीलुल्लाह के ज़ेरे एहतमाम जो ईद का इंतज़ाम हुआ है, पिछले दिनों में ज़मीन की ख़रीदारी भी हुई है, और भी ख़रीद रहा है, मस्जिद के बहुत सारे अखराजात हैं, साथ ही साथ बैतुल माल है, ख़वातीन के लिए 3 साल कॉलेज का इंतज़ाम है, इस्लामिक स्टडीज़ के कॉलेज भी हैं, हिब्स का निज़ाम भी है, फुल टाइम पार्ट टाइम, मकतब में 450 से ज़ायद बच्चे पढ़ रहे हैं, और कुल यहाँ के स्ट्रेंथ तकरीबन 550 से ज़ायद हैं। अब आपसे गुजार
गुजारिश है कि भरपूर ताउन फरमाते जाएं, अल्लाह ताला आपके दिए हुए माल को कबूल फरमाए, बाकी अमाल में बरकत दें, सेहत आफियत के साथ रखे, आमीन। तकब्बलल्लाहु मिन्ना व मिनकुम, ईद मुबारक हो, अल्लाह ताला सबको खैर व बरकत से नवाजे, आमीन। वा आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल